गाइस, वेलकम टू माय चैनल भवानी ईटिंग शो। दोस्तों, उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। दोस्तों, आज बहुत दिन बाद मैं ईटिंग का वीडियो डाल रही हूँ। तो दोस्तों ज़रूर आप लोग सपोर्ट करना। लस्ट ईटिंग वाला 2 वीडियोस में आप लोगों ने बहुत ही सपोर्ट किया है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो को आप जितना हो सके शेयर कीजिए और ताकि मुझे और मोटिवेट मिल सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं बताती हूँ जो मैं आज खाने में क्या क्या ली हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये बात है जो मैंने आज केले के पत्ते में खा रही हूँ। और दोस्तों ये राइस और ये है चिकन पकोड़ा, आप देख सकते हो। और ये है चिली, जो ड्राई चिली है उसको फ्राई करके लिया हूँ। ये है बादाम की चटनी और ये है बीन्स फ्राई, ये है आलू भाजी और ये है डाम बूटी का, जो ये इसे हम लोग भरता कहते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों पहले टमाटर की चटनी ले लेते हैं। दोस्तों ये टमाटर की चटनी ने टमाटर की दाल बोलते हैं हम लोग। तो दोस्तों पहले शुरू करें। लाजवाब है दोस्तों। दोस्तों ये चिकन पकोड़ा, दोस्तों ये मिर्ची बहुत ही झाड़ है। दोस्तों ये बादाम की चटनी, दोस्तों मैंने एक काम, इसे सब एक साथ मिक्स करके खाती हूँ। तो पहले कुछ बीन्स फ्राई लेनी है।
तो दोस्तों इसमें मैंने बादाम की चटनी मिला ली हूँ और ये दाम बूटी का चटनी आप बोल सकते हो। दोस्तों बहुत ही मज़ा आएगा ऐसा मिक्स करके खाने में। इसके साथ थोड़ा थोड़ा आलू भाजी भी ले लूँगी। दोस्तों लाजवाब है। दोस्तों ये अच्छे से फ्राई नहीं हुआ तो इसे मैं नहीं खाऊंगी। दोस्तों आलू भाजी मेरा बहुत ही फेवरेट है। ये बचा हुआ टमाटर चटनी है। तो दोस्तों मेरा आज का ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता ही है दोस्तों। साथ ही अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसी हर वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।